आज हम बात करेंगे कॉमन मिथ पे कि जॉइंट क्रैक करने से आर्थराइटिस होता है। तो आज की वीडियो में जानते हैं। रिसर्च से ये बात प्रूव नहीं है कि जॉइंट क्रैक करने से आर्थराइटिस होता है, बल्कि जॉइंट से जो क्रैकलिंग साउंड्स आती हैं वो दरअसल गैस के बबल्स रिलीज होने की वजह से होती हैं। लेकिन अगर साउंड के साथ पेन, स्टिफनेस या फिर स्वेलिंग का मसला हो तो फिर टेंशन वाली बात है। अगर आपको भी जॉइंट पेन है और साथ साथ साउंड्स आती हैं तो इसके लिए एक दफ़ा फिजियोथेरेपिस्ट को लाजमी कंसल्ट कर लें, ताकि इस मसले की वजह मालूम हो सके। और मज़ीद फिजियो अप्रूव टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।